यार चाचा तो चले गए, चलो पटाखा ही दगाया जाए। तुमका जोन करना है करो, समझो। हमार भेजे ना खाओ। अरे चाचा आ गए, अरे चाचा चाचा आ गए चाचा। क्या हुआ चाचा, बहुत ज्यादा कूटे गए हो का? हाँ कूटे गए, गए कूटे, तुम का है? अरे दिवाली है, सभी लोग नाचत हैं, गावत हैं, पटाखे दगावत हैं। अरे तो पटाखे दगावत हैं, चाची तो तुम्हें इनका दगा दी। ऐसा है, यहाँ बैठना हो तो इज्जत से बैठो, न उतारा जूता मुंह में बजा दिया। कहे चाचा आए तो नंगे पैर हो, लगते भाई चप्पले तुम्हारे मुंह मुँह चली। हाँ इतना चलने की टूट गई है। बकलो रो क्या यार तुम एकदम से। बैठना बैठना, हट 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 हट। गुस्सा कर रहे हो चाचा, बैठे रहने, बैठो तुम। बैठो तुम बैठो। ओ चाचा हैप्पी दिवाली। का चाचा पीठ में कोई चटाई बांध दिख रहे का? बड़े तुचके फुचके दिख रहे हो। ए पकड़ो साले पकड़ो, आज एक के सिर में बमन दगाना है, पकड़ो साले को पकड़ो, भागे ना पकड़ो अरे भागो, वही जोली बाबा है। इतना सूते गए हैं फिर भी चौड़िया रहे हैं। अरे बड़े गधा आदमी हो यार तुम। हम चौड़िया रहे हैं, हम तुम्हारे गुर्दे कहे छिले जा रहे हैं। ज्यादा न चौड़िया, नहीं बुलाई अभी चाची का। काहे यार, बहन तो दगाए गए हैं, अब बस फटना बचा है। बच्चा तुम तक कायदे से बैठो, उठा के फेंक दी है नाली में, जिंदगी भर तो टट्टी नहीं निकलेगी। कहे चाचा चाची से डरा तो का। ऐसा कुछ नहीं है यार, ये सब पुरानी बातें हैं। अब चाची हमसे सही में दब के रह लगी, अभी जब लग रहे तो इनका 36 ठो कंटाप मार के आ रहे हैं। चाचा गिन लियो, कहीं ज्यादा तो नहीं भूल गए। अरे चाची 100 नहीं 1000 साल जिए। अरे अरे क्या बात कर रहे हो यार? अरे चाची तो यहीं आ रही। अरे हमको छुपा ले यार, कोई छुपा ले यार। अरे चाची चाची चाचा यहीं है, इधर इधर आओ आओ। हाँ अरे भट्ट गवा कहे यार, हमको बचा ले यार। अब मजा आएगी, अब लहसुन लगेगा। हमने कहा था कि सामान लेके आओ, तुम यहाँ पटाखे दगा रहे हो। पटाखा? अरे वो पटाखा होता है, पटाखा। बहुत ज्ञान दे रहे हो, बहुत ज्ञान दे रहे हो, बहुत ज्ञान दे रहे हो। और तुम? अरे नहीं, जा ही रहे थे। तुम तो डर रहे नहीं। चलो चलो आगे चलो। अरे चल रहे हैं। दे दियो ज्ञान, छूट गया तुम्हारा पटाखा।